एक ऐसा फल कर दे 100 बीमारियों को हल, कहते हैं इसको जायफल। वेलकम टू डे 14 ऑफ 30 डेज ऑफ 30 आयुर्वेदिक हर्ब्स। जायफल बहुत सारी बीमारियों में बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल है। खांसी रेशा जुकाम की दिक्कत आ रही है, जायफल के पाउडर को शहद के साथ सुबह शाम लेना शुरू कर लीजिए। खांसी रेशा जुकाम में बहुत ही हेल्पफुल है। इंडिजेशन, ब्लोटिंग और गैस की समस्या बन रही है, जायफल के पाउडर को सौंफ अजवाइन के साथ लेना शुरू कर दीजिए। खाना खाने के बाद गैस बननी बंद हो जाएगी, डाइजेशन अच्छा होना शुरू हो जाएगा। लूज मोशन आ रहे हैं तो जायफल के पाउडर को छाछ में मिलाकर लेना शुरू कर दीजिए, लूज मोशंस कम होने शुरू हो जाएंगे। ईडी की समस्या आ रही है, जायफल के पाउडर को पान की जड़ के साथ सुबह शाम लेना शुरू कर दीजिए, ईडी की समस्या ठीक होनी शुरू हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट एंड शेयर करिए और हमारे पेज ओसवाल आयुर्वेदा को फॉलो करिए। नमस्कार।